लॉयड का न्यूली लॉन्च सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो कि इनबिल्ट हीटर के साथ आता है। इस पे आपको सबसे अच्छी बात ये लगेगी कि इस पे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे इरर कोड के। E1, E3, F2, F4, F8 इरर ऑप्शन का मिल जाएगा। E1 पे आपका फिल वाटर, जैसे आपने कम भरा हुआ है वाटर तो इसका रहेगा। और बाकी इसके दोनों डोर्स आपको सॉफ्ट क्लोजिंग डोर्स मिल जाएंगे। और इस पे आपको 360 शावर मिल जाएगा। इससे कोई भी डिटर्जेंट अगर आपका रह जा रहा है इस पे तो वो आप क्लीन कर सकते हैं। ये आपका ड्रेन के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप हॉट वाटर का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पे आप हॉट वाटर यहाँ से आप फिल कर सकते हैं। और ये आपका ड्रेन वॉश पे डालने के लिए वाटर और स्पिन पे डालने के लिए वाटर।